माय गॉड। यार हेलो, किस तरह है? किस तरह है? 150 रुपये घोड़ी है, घोड़ा है? हाँ नहीं नहीं। हेलो, किस तरह? 100 रुपया बहुत ज़्यादा, मैंने चक्कर नहीं लगाना, बस अभी थोड़ा सा एक चक्कर लगाना है। ठीक है, कहाँ से बैठेंगे? साइड पे कर ले यार। हाँ सिर्फ एमी थोड़ा सा चलना है मैंने इसके ऊपर ना, ज़्यादा नहीं। चलो चलो चलो। क्या नाम है इसका? शेरा नाम है। क्या खिलाते हो इसको? दाना। चलो माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ा खूबसूरत, बड़ा खूबसूरत है माशाल्लाह है। ये यहाँ पे जी, ये घोड़े यहाँ पे लोग सवारी करते हैं और एंजॉय करते हैं। यहाँ साहिल समंदर पे घोड़ा चलाने का एक अपना ही मज़ा। ये भाई तस्वीरें क्या आई थे यहाँ पे जी? कितने की खींचते हो तस्वीर? है 50 की तस्वीर। चलो गुड यार। वो ये तो तुमने तो अंग्रेज़ों की खींची हुई याद थी। ये सैंपल है ना? है सैंपल है। हाँ सही है। चलो ठीक। कितने की प्लेट है? 70 और 100। ये क्या फ्रूट चाट है कि दही बल्ले हैं? So we take them up, dance floor, come on, put them in the middle, so I ain't bugging, I see